जय जगन्नाथ। उत्तर आंध्र उपकूल एवं एहार संलग्न दक्षिण ओडिशा उपकूल बंगोपसागर सृष्टि होता घूर्णिबलयटी जहाँकि अधिक घनीभूत होकर ताहा एक लघुचापर रूप नहीं सारी आपड़ समस्त जानती। वर्तमान यह नॉर्थ नॉर्थ वेस्ट डायरेक्शन रे बा उत्तर उत्तर पश्चिम दिग दे गति करुच्ची, जार फलस्वरूप आसंता 3 दिन तामाने आज आसंता काली एवं ता पर दिन 3 दिन आम ओडिशार अधारू अधिक जिला मानकर लगाण वर्षा प्रबल वर्षा अति प्रबल वर्षा किसी स्थान में ढाळिबार यथेष्ट अधिक मात्रा संभावना रही। ता सहित किसी जिला मानकर लाइटनिंग स्ट्राइक बा बिजुली घड़घड़ी वज्रपात सहित वर्षा पड़िबार यथेष्ट अधिक मात्रा संभावना रही। ता सहित आगकू आम ओडिशा रे बात्या विपद को लेकिन बर्तमान बड़ सूचना आसूची। विभिन्न इंटरनेशनल वेदर फोरकास्ट मॉडल मान सहित भारतीय घरोई पाणीपाग विज्ञान केन्द्र ता सहित विभिन्न पाणीपाग विज्ञानी माने वर्तमान जहाँ किसी संकेत दौरान कि आगकू ला निनार प्रभाव फलस्वरूप आम ओडिशा रे बड़ बात्यार मध्य आशंका रही। कारण आउ मात्र किछि दिन मध्य अक्टोबर मास आरंभ होउची। अक्टोबर मास को आम ओडिशा रे बात्या मास बोली कहा जाए। केवल अक्टोबर नुहे, अक्टोबर नवेम्बर एवं डिसेम्बर यही 3 मास को पोस्ट मनसून साइक्लोन सीजन बा मौसुमी प्रत्यावर्तन पर जो बात्या ऋतु बोली कहा जाए। यही 3 मास मध्यरु अक्टोबर और नवेम्बर 2 मास सबुठ अधिक सांघातिक आठार सांघातिक कि यही वर्ष 2025 मसीह बारंबार 2-4 दिन थे लेखे गोटे गोटे लघुचाप सृष्टि होती आपने समस्त जानती। ता सहित ला निनार प्रभाव जेहेतु अधिक मात्रा रोचे बड़ बात्यार आशंका करा जाउछि। तो प्रकृति आज आम जाना यही जो लघुचाप सृष्टि होती यार फलस्वरूप आसंता 3 दिन जाए कौ जिला मानकर केते प्रबल वर्षा पड़ो, कौ जिला मानकर बिजुली घड़घड़ी वज्रपात सहित वर्षा पड़ो। ता सहित आगकू आम ओडिशा रे बात्या विपद को लेकिन बर्तमान कौन बड़ अपडेट आसूची ए सबको जानापी निश्चित भिडियो को शेष जाए देखा सहित एवं ही मनक भिडियो को समस्ते गोटे गोटे लाइक कर दिंतु। डेरी नक आरंभ करवा कौन आपण मैंने समस्त जमी देखापी पाऊे गत 3 मास है बारंबार लघुचाप गुड़िक सृष्टि होती। गोटे सप्ताह 2-2टी लघुचाप सृष्टि होती। गोटे मसरे पाखापाखि 6-8टी लघुचाप सृष्टि हो जाऊँगी। केतेबेले उत्तर ओडिशा उपकूल बंगोपसागर, केतेबेले गांगेय पश्चिम बंग उपत्यका बंगोपसागर, केतेबेले दक्षिण ओडिशा उपकूल बंगोपसागर ए सब स्थान मानक बारंबार लघुचाप सृष्टि होती। से किसी लघुचाप अवपात को जाऊँगी, किसी सदृश लघुचाप को जाऊँगी, जार फलस्वरूप जो लगाण वर्षा प्रबल वर्षा लगिक रोचे केवल ओडिशा नुहे ओडिशा सहित छत्तीसगढ़ और झारखंड में यार फलस्वरूप बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, मयूरभंज पर्यंत विभिन्न जिला मानकर बन्या परिस्थिति सृष्टि होती। झारसुगुड़ा, कोरापुट, मालकानगिरी, नवरंगपुर, रायगड़ा एसबू जिला मानकर जलबंदी परिस्थिति सृष्टि होती। ता सहित लैंडस्लाइड बा भूस्खलन होती। एमती सिनारियो हो चली गत 3 मास है। किंतु यही जो बारंबार लघुचाप सृष्टि होती यह मुख्य कारण होची कि ला निनार प्रभाव में बारंबार लघुचाप क्षेत्र गुड़िक सृष्टि होची जहाँकि अधिक घनीभूत होची। मन पकातु गत 8 दिन तले गोटे वीडियो मुझे कही कि ला निनार प्रभाव फलस्वरूप जो लघुचाप बारंबार सृष्टि होची जहाँकि घनीभूत होकर किसी लघुचाप अवपात आड़ को पलाउछंती। सेथिमध्यरु जदि कौनसी भी लघुचाप आहरी अधिक घनीभूत होकर डीप डिप्रेशन आड़ को पड़ जाए ताहले ताहा बात्यार रूप नबार यथेष्ट अधिक मात्रा संभावना रही। सेम से वर्तमान विभिन्न इंटरनेशनल वेदर फोरकास्ट मॉडल मान सहित विभिन्न रिनाउंड पाणीपाग विज्ञानी माने आकलन करने आरंभ कले कि आगकू अक्टोबर एवं नवेम्बर डिसेम्बर ए 3 मासरे ओडिशा पई बड़ बात्यार संभावना रही। ओडिशा पई बड़ बात्या विपद रही। कारण आपण समस्त जानती यही अक्टोबर मासरे फाइलिन माड़ होती, बुलबुल माड़ होती, हुडहुड माड़ होती, तितली माड़ होती। आउ सबुठ बड़ कथा कि सुपर साइक्लोन बा महाबात्या माड़ होती अक्टोबर 29 तारिख में। तो तेणुक अक्टोबर और नवेम्बर आगक डराई पारे से आपठार माइंड रे रखी था कि आगक बात्यार संभावना एड़ाई दि जाना आगक बड़ बात्या सृष्टि हो पारे। आउ भी आप देखापी पाते जिते वर्षा कमुची गुड़गुड़ी गरम तातीर परिमाण खूब अधिक मात्रा में बढ़ी जाऊँगी। ठीक अच्छे यह तो रहा बात्या को लेकिन बर्तमान किसी आकलन किंतु आपण मैंने भयभीत हूँ ना, आतंकित हूँ ना, केवल जाणी रखी था आगक एमती किसी संभावना को एड़ाई दि जाई न पारे से आपने प्रस्तुत रहिबे। ता सहित ये जो लघुचाप प्रभाव में कोरापुट, मालकानगिरी, नवरंगपुर, रायगड़ा, बौद्ध, बलांगीर, सोनपुर, संबलपुर, बरगढ़, देवगढ़, नुआपड़ा, झारसुगुड़ा ता सहित बालेश्वर, भद्रक, जाजपुर, केन्द्रापड़ा, जगतसिंहपुर, कटक, खोर्धा, पुरी, गजपति, गंजाम, नयागढ़ ए सबू जिला मानकर मैक्सिमम स्थान मानक लाइट टू मॉडरेट स्वल्प मध्यम वर्षा, स्थाने स्थाने हेवी रेनफॉल बा प्रबल वर्षा, किछि किछि स्थान मानक एक्सट्रीमली हेवी रेनफॉल बा अत्यंत प्रबल वर्षा पड़वार यथेष्ट अधिक मात्रा संभावना रही। से निहाती सतर्क सचेतन रहिबे। किछि किछि जिला मानक बिजुली घड़घड़ी वज्रपात सहित वर्षा पड़ पारे। पवन बेग 30-40 किलोमीटर बेगर बहिब। उपकूलवर्ती जिला मानक 40-50 किलोमीटर बेगर बहिब। आसंता 2 दिन बंगोपसागर को न जावाई मत्स्यजीवी भाई मानक परामर्श दि जाइछि।
ଆପଣମାନଙ୍କ ଜିଲ୍ଲା ମାନଙ୍କରେ ଆପଣମାନଙ୍କ ଏରିଆ ମାନଙ୍କରେ ବର୍ତ୍ତମାନ ପାଗ କେମିତି ରହିଛି ନିହାତି କମେଣ୍ଟ ମାଧ୍ୟମରେ ଲେଖନ୍ତୁ। ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ ଲାଗିଥିଲେ ବହୁ ମାତ୍ରାରେ ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଖକୁ ସେୟାର କରନ୍ତୁ। ତା ସହିତ ଆଗକୁ ଯଦି ସେମିତି ବାତ୍ୟାର କିଛି ସମ୍ଭାବନା ରୁହେ ଯଥେଷ୍ଟ ଅଧିକ ସମୟ ପୂର୍ବରୁ ସେ ଭିଡ଼ିଓ ମଧ୍ୟ ମୁଁ ଅପଲୋଡ଼ କରିଦେବି କି ଯେଉଁ ବାତ୍ୟା ସୃଷ୍ଟି ହେବ ତାହା ଆପଣମାନଙ୍କ ଜିଲ୍ଲା ମାନଙ୍କରେ ପର୍ଟିକୁଲାରଲି ଆପଣମାନଙ୍କ ଏରିଆରେ ମଧ୍ୟ କ'ଣ ପ୍ରଭାବ ରଖିବ ତାର ସବୁଠାରୁ ଫାଷ୍ଟ ଆଉ ସଠିକ୍ ଅପଡେଟ୍ ଆପଣମାନେ ପାଇବେ କେମିତି ଚ୍ୟାନେଲଟିକୁ ସବସ୍କ୍ରାଇବ୍ କରି ପାଖରେ ଆସୁଥିବା ଘଣ୍ଟି ଅନ୍ କଲେ ସେ ଭିଡ଼ିଓ ମଧ୍ୟ ଆପଣମାନଙ୍କ ପାଖରେ ତୁରନ୍ତ ଯାଇକି ପହଞ୍ଚିଯିବ। ଭିଡ଼ିଓ ଭଲ ଲାଗିଥିଲେ ବହୁ ମାତ୍ରାରେ ସମସ୍ତଙ୍କ ପାଖକୁ ସେୟାର କରିବା ସହିତ ଛୋଟିଆ ଲାଇକ୍ଟେ ଭିଡ଼ିଓକୁ ଦେବା ପାଇଁ ଭୁଲିବେନି। ଜୟ ଜଗନ୍ନାଥ, ବନ୍ଦେ ମାତରମ୍।